So today in this sprint for the JEE Advanced, I'm telling the solution of some classical questions which have already come in the IIT JEE or the JEE Advanced. And through these questions, these are very hand-picked questions whose concepts have been repeatedly used in the IIT JEE and the JEE Advanced papers. So the questions contain very important concepts, and because all the questions are of IIT JEE or the JEE Advanced itself, so that means that they carry the philosophy and the mentality of the examiner very well. And at the end of my session, I'll also give you some more concepts about the modern physics, which are very important kind of concepts to appear in the JEE Advanced paper this year. So you see, the first question is, it's a question from circular motion. Question number one, the question is, there is a bob connected with a string of length L, and it is given, connected with a string of length L, it is given a velocity u. So the string is suspended from this point, the length of the string is L, it is given a velocity u, and it is found that this bob loses the circular path at some point of time. At some point in the journey, it loses the circular track. And there is a line AB. There is a line, vertical line AB. The bob passes through this vertical line AB after losing the circular path. It passes through the line AB, which is at a distance L by 8 from the vertical position of the string. From the initial vertical position of the string, it's at a distance L by 8 from here. And it is given that when it crosses the line AB, when bob crosses the line AB, its velocity is horizontal. Its velocity is horizontal. So there is a vertical line AB. The bob is given a velocity u from here in the horizontal direction. It goes up to some point in the circular path. Then it loses circular path. And after that, the journey it travels, when it crosses the line AB, its velocity at that moment is what? Horizontal. Calculate the value of u. Aapko u ki value calculate karna ki what will be the value of what u. So look at this. इसमें जो कॉन्सेप्ट है वो सर्कुलर मोशन का वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है. सबसे पहली चीज़ कि जैसे ही आपको क्वेश्चन दिया गया तो आपको समझ में आ गया होगा कि जब ये बॉब यहाँ जाएगा तो सेकेंड क्वाड्रेंट में, मीन्स व्हाट सेकेंड क्वाड्रेंट मीन्स व्हाट, इट इज़ लाइक दिस सी, ये सेकेंड क्वाड्रेंट में किसी पॉइंट पे क्या होगा, दिस इज द फर्स्ट क्वाड्रेंट, दिस द सेकेंड क्वाड्रेंट, और इस क्वाड्रेंट में किसी पॉइंट पे जाकर के सर्कुलर पाथ लूज कर देगा. ये कॉन्सेप्ट आपको पहले से पता होना चाहिए, ठीक है ना, कि जो सर्कुलर पाथ लूज होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट में, जर्नी कैसी होती है, सर्कुलर पाथ में जाएगा किसी पॉइंट तक अगर वेलोसिटी काफ़ी कम है, और सर्कुलर पाथ में क्या होगा, वापस आ जाएगा. बट अगर सेकेंड पॉइंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में कहीं गया और वेलोसिटी इसकी क्या हुई कि किसी पॉइंट पे इसने सर्कुलर ट्रैक लूज कर दिया, तो उसके बाद यू नो इसका पाथ कैसा होता है, इसका पाथ होगा फिर एक पैराबोलिक पाथ होता है. यहाँ से मानो सर्कुलर ट्रैक लूज किया और पाथ बाद में क्या हुआ, इट्स पाथ इज पैराबोलिक पाथ. सो उनका कहना कि जब ये जर्नी के इस पॉइंट पे था, टॉप मोस्ट पॉइंट पे, अब यहाँ से पता लगा कि टॉप मोस्ट पॉइंट होना चाहिए पैराबोलिक पाथ का, क्योंकि जब इसका पाथ पैराबोलिक पाथ है तो इस पॉइंट पे इसकी वेलोसिटी केवल क्या है, हॉरिजॉन्टल है. व्हाट वी डू इन टर्म्स ऑफ यू, फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैलकुलेट दैट एट व्हाट एंगल, व्हाट विल बी द एंगल ऑफ द रेडियस with the horizontal where it will just lose the circular path. Say this point is C point. So what we do, first of all we apply the law of conservation of energy between point, say this point is P, we apply law of conservation of energy between this point is say P, this point is say Q, this point is say M. We apply law of conservation of energy between point P and point Q. So at this point, half m u square
is equal to mg l, there's a height l, plus this is what l sine theta, plus mg l sine theta. And say the velocity at this point is what, v, so that becomes plus half m v square. There's one equation. And because at this point it's losing circular path, so the tension T will be zero. Because tension T at this point will be zero. Tension T is zero. So the component of mg towards the center becomes what? Mg sine theta. This theta, this 90 minus theta. So the component of mg towards the center will be what? Mg sine theta. So mg sine theta will produce the necessary centripetal force at this point. T has become zero. There is a limiting condition that here it is going to lose the circular path. So mg sine theta becomes equal to what? Mv square by L. L is the radius. Mg sine theta equals to mv square by L. Now see what we do. There are two unknowns in the equation. One is v and the other is what? Sine theta. So what we do? We keep the value of mv square here. Mv square becomes equal to L mg sine theta. We keep this value here. So that becomes half m u square equals to mgl plus mgl sine theta plus what? Plus becomes half mv square. So half in place of mv square we can keep mgl sine theta. So that becomes half mu square equals to mgl plus 3 by 2 mgl sine theta. Is that clear? It is this. Now see at this point the velocity is what? V. This angle is theta. So this angle will be what? This tangent. This is the tangent at this point. This is theta. This is 90 minus theta. So this is what? Theta. This is what? Theta. So at this point, see this distance is what? L by 8. At this distance, this is what? L by 8. And this distance is what? Total. This distance is L cos theta. You'll see properly. This distance is what? L by 8. And this total distance from this point to this point is what? It is L cos theta. That means this distance becomes what? This distance becomes L cos theta minus L cos theta minus what? L by 8. I write it here. It is this distance. It is this distance. This is what? L cos theta. L cos theta minus L by 8. It is this distance. This horizontal distance. Is that clear? So there are two things. One, this is the topmost point of this journey. This point is what? It is the topmost point of this journey. So if this is the topmost point of this journey, that means at this point the vertical component of velocity becomes what? Zero. So we apply V, means this is the half of the total time of flight. Half of the total time of flight of this projectile motion. So the total time of flight of this projectile motion had been what? 2V sine theta upon what? G. If V sine theta had been the vertical component. But here the vertical component is what? Here vertical component of velocity at this point is V cos theta. And the horizontal component of velocity is what? It is the V sine theta. Is that clear? This theta. You see this theta. So this 90 minus theta. So this theta. So vertical component here is what? V cos theta. So that means the total time of flight will be 2V cos theta divided by what? G. This becomes what? G. There's a total time of flight. That means time in reaching from this point to this point will be what? It will be T, that is V cos theta divided by what? G. And during this time, distance of the horizontal direction is what? L cos theta minus L by 8. So we write it, you see, X is equal to L cos theta minus L by 8 is equal to horizontal component of velocity will be constant, that is what? V sine theta. This is the horizontal component of velocity into what? Time T. And time T is what we calculated right now. It is what? V sine theta into horizontal into what? Time T. So that is V cos theta divided by what? G. It is this. So L cos theta minus L by 8 is equal to what? V sine theta into V cos theta upon G. Now look at this. This is one equation.
Here's another equation. Here's one equation. Now in these two equations, what are unknowns? See, I'm not solving it. Because see, the solutions have come, almost solutions have come, so that I can take up more examples, I can take up more questions, I tell you that. You see, the basic equations were, this was one equation, that was the law of conservation of energy. Another equation was the equation of the centripetal force, it is this equation, second equation. And here we got the third equation, because we have used the equation of time, so we call it third equation. This is equation number 3. Now, seeing these three equations, what are unknowns? V is an unknown, theta is an unknown, and u is also unknown. So what you need to do is, first of all, because v to intermediate parameter hai, aap kya karenge, aap sabse pehle v ko eliminate kar do. V ko eliminate karne ka jo tarika hai wo hai ki aapne se is wali equation mein kya hai, u aur sin theta hai. Yahan se kya hoga, aap dekho fir se ek baar. इससे क्या होगा, वी स्क्वेयर कॉमन आ जाएगा और वी स्क्वेयर की वैल्यू आ जाएगी. एक बार फिर से आप क्या कर सकते हो, जो वी स्क्वेयर की वैल्यू है आप इस वाली इक्वेशन में आप डाल देते हो. वी स्क्वेयर की वैल्यू जो यहाँ से आएगी, वी स्क्वेयर, वो वैल्यू अगर आप वी स्क्वेयर की वैल्यू इस वाली इक्वेशन में डाल दोगे तो एक और इक्वेशन यू और थीटा के बीच में आ गया. रादर ये इक्वेशन जो बनेगा वो केवल किसके बीच में बनेगा, इसमें केवल थीटा नोन होगा. आप देखो यहाँ पे एल कॉस हीटा माइनस एल बाई एट इज इक्वल टू साइन थीटा कॉस हीटा अपॉन जी इन टू वॉट वी स्क्वेयर. और वी स्क्वेयर की वैल्यू आपने यहाँ से क्या डाल दी, एम से एम कैंसिल हो गया और वी स्क्वेयर की वैल्यू आपने डाल दी एल जी साइन थीटा. यहाँ पे क्या डाल दिया, एल जी साइन थीटा डाल दिया. अब इस पूरी इक्वेशन में अननोन क्या हुआ, इस पूरी इक्वेशन में अननोन केवल थीटा है. वही एक अलग बात है कि आपका जैसे थीटा नोन है तो यू हैव टू सी कि उससे सॉल्व करके आपकी वैल्यू साइन थीटा की आ पाती है या कॉस थीटा की वैल्यू. ठीक ना, जो भी इक्वेशन बनेगा उस इक्वेशन में आइदर यू गेट द वैल्यू ऑफ साइन थीटा और यू गेट द वैल्यू ऑफ व्हाट, कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी. है ना, वो दिखाई भी दे रहा है. देखो यहाँ से जो वी स्क्वेयर की वैल्यू आएगी साइन स्क्वेयर थीटा के फॉर्म में आएगी और एक साइन थीटा ऑलरेडी यहाँ है, इज दैट. और यहाँ पे एक क्या है, कॉस थीटा है. यहाँ पे एक क्या है, कॉस थीटा है. तो आप चाहो तो कॉस थीटा की वैल्यू 1 माइनस स्क्वेयर रूट ऑफ 1 माइनस साइन स्क्वेयर थीटा के फॉर्म में करके फिर इक्वेशन पूरा साइन थीटा के फॉर्म में आता है. यहाँ पे भी अच्छा कॉस थीटा है, इज दैट इट, कॉस थीटा क्या है यहाँ पे भी है. सो आप इस चीज़ का ध्यान रखोगे कि जो कॉस थीटा है, जैसे आपने इस इक्वेशन को इसमें कॉस थीटा वाला टर्म है और यहाँ पर साइन स्क्वेयर थीटा का जो टर्म आएगा वी स्क्वेयर की जगह, आप साइन स्क्वेयर थीटा को भी क्या करो, 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा में और जो एक साइन थीटा है उसे भी किसमें कन्वर्ट करो, तो स्क्वायर रूट ऑफ 1 माइनस कॉस स्क्वायर थीटा में. सो यू गेट द वैल्यू ऑफ व्हाट, कॉस थीटा. मींस व्हाट, कि आपको इन इक्वेशन से साइन थीटा या कॉस थीटा की वैल्यू जो भी है वो निकाल लो. अब फिर आप इस इक्वेशन में अगर आपको कॉस थीटा की वैल्यू भी आई तो उससे आप साइन थीटा की वैल्यू निकाल लोगे और वो साइन थीटा की वैल्यू फिर यहाँ पर डाल दोगे तो क्या होगा, यू स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी. यू आपसे पूछा गया तो आपकी यू की वैल्यू आ जाएगी. मैं इसके कॉन्सेप्ट्स पे एक बार फिर से स्पेशली आता हूँ क्योंकि ये कॉन्सेप्ट्स आई हैव सीन कि दिस काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट्स हैव बीन रिपीटेड इन द आई टी जेई एंड द जेई एडवांस कई बार. मतलब व्हाट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है. व्हाट इज दैट, जब आप फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो वेलोसिटी देते हो रूट ऑफ, अगर इसकी सर्कुलर पाथ की रेडियस आर है, आपकी वेलोसिटी लोएस्ट पॉइंट पर रूट ऑफ 5 gr से कम होती है बट रूट ऑफ 2 gr से ज़्यादा होती है. तो सेकेंड क्वाड्रेंट में जाके पार्टिकल का सर्कुलर मोशन ख़त्म हो जाता है. सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होगा, पार्टिकल का सर्कुलर पाथ ख़त्म हो जाएगा फिर एक पैराबोलिक पाथ में जाएगा. उन्होंने यहाँ पे इसी चीज़ को यूज़ किया कि जैसे उस केस में, ये बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है, नीचे वाली वेलोसिटी दे दी गई, पूछा गया हॉरिजॉन्टल से कितने एंगल पे इसका सर्कुलर पाथ ख़त्म होगा और उस टाइम पे उसकी वेलोसिटी क्या होती. मीन्स उस केस में यू नोन है, ठीक है ना. सो अगर यू नोन होता तो आपके पास दो इक्वेशंस होते, एक लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का, एक सेंटीपिटल फोर्स का, और दो अननोन्स होते, एक वी अननोन होता और एक थीटा नोन होता. इज दैट वी और थीटा, मतलब ऐसा नहीं, इन इक्वेशन से भी क्या कर सकते हो, आप बड़ी इजीली कर सकते हो. जैसे आपने यहाँ से एम वी स्क्वायर की वैल्यू क्या की, एल एम जी साइन थीटा यहाँ पर डाल दी, आप सारे टर्म्स एक और कर दिए और उससे क्या किया, साइन थीटा की वैल्यू निकाल दी. मतलब ये और भी आसान तरीका है, आपने इससे साइन थीटा की वैल्यू निकाल ली यू स्क्वायर के टर्म्स से, सारे टर्म्स एक और कर दिए. जब आपने साइन थीटा की वैल्यू निकाली तो आप साइन थीटा से कॉस थीटा की वैल्यू भी यू के टर्म से आ जाएगी. इज दैट क्लियर.
और साइन थीटा की वैल्यू आने से क्या हुआ, आपने पहले इन दोनों इक्वेशन से क्या किया कि साइन थीटा की वैल्यू मतलब एम वी स्क्वायर की वैल्यू साइन थीटा के फॉर्म में यहाँ डाली, उससे आपने क्या किया साइन थीटा की वैल्यू निकाली और वापस से वो साइन थीटा की वैल्यू इसी इक्वेशन में डाली, जिससे क्या होगा वी की वैल्यू आ गई। तो आपको वी और साइन थीटा दोनों चीज़ें आ गई। वी भी पता है किसके टर्म्स में, यू के टर्म्स में। साइन थीटा भी पता है किसके टर्म्स में, यू के टर्म्स में। अगर कॉस थीटा निकालना होगा तो वो भी यू के टर्म्स आ रहेगा। फिर आप इसके बाद के जो प्रोजेक्टाइल मोशन है उसके उसमें आ गए। सो उन्होंने क्या दिया, यहाँ से जो एल बाई ए डिस्टेंस दूर वाली लाइन है, वर्टिकल लाइन ए बी, जब ये पार्टिकल पैराबोलिक मोशन में, दे हैव नॉट गिवन इन द क्वेश्चन कि पैराबोलिक मोशन, यू शुड नो इट कि जब सर्कुलर पाथ छूट जाएगा तो एक ऑब्वियस सी चीज़ है वेलोसिटी यू हॉरिजॉन्टल से सर्टेन एंगल पे है, द ओनली फोर्स एक्टिंग इज नॉट एम जी। तो जैसा प्रोजेक्टाइल में होता बिल्कुल वही कंडीशन है, सो प्रोजेक्टाइल पाथ होगा। अब इसमें इससे पता लगा कि जब यहाँ से पास होता है तो इसकी वेलोसिटी केवल हॉरिजॉन्टल है, इसका मतलब कि ये जो प्रोजेक्टाइल पाथ होगा इस प्रोजेक्टाइल के टॉप मोस्ट पॉइंट है, तो यहाँ तक पहुँचने में जो इसका टोटल टाइम ऑफ फ्लाइट होता उसका हाफ टाइम लगेगा, और उस हाफ टाइम में जो आपने वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लिया उस हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट से उस टाइम को मल्टीप्लाई किया तो यार डिस्टेंस आ गई जो यहाँ पे एल माइनस एल कॉस थीटा माइनस एल बाई एट है। अब जो मैंने अभी यहाँ पे स्टेप्स बताए थे उससे आपने वी की वैल्यू भी यू के टर्म से निकाली, साइन थीटा की वैल्यू भी यू के टर्म से निकाली, कॉस थीटा भी यू के टर्म्स निकाली। जब पूरा सब कुछ यू के टर्म्स में है यू गेट द वैल्यू ऑफ व्हाट यू आ रहेगा अगर आपका यू अननोन था। सो आई होप कि आप ये कॉन्सेप्ट समझ गए, एंड आई एम टेलिंग यू कि खास तौर से प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में, ये क्वेश्चन काफ़ी पहले आई टी जेई में आया था, बट प्रेजेंट कॉन्टेक्स्ट में इट्स ए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि इस अभी जो क्वेश्चन आते हैं थोड़े से रिलेटिवली कैलकुलेशन वाइज थोड़े ईजी होते हैं, मीन्स कि वो क्वेश्चंस उतने लेंदी वाले क्वेश्चंस नहीं होते हैं, बट इस क्वेश्चन में उस टाइप के दो तीन क्वेश्चंस बहुत अच्छे क्वेश्चंस फ्रेम हो सकते हैं अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि ये कैसे हुआ। ठीक है ना, नाउ सी अब क्वेश्चन नंबर टू है। क्वेश्चन नंबर टू रोटेशन डायनेमिक्स का एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट करता हुआ क्वेश्चन है, तो आपको इससे इक्वेशन बनाने का तरीका और इसमें और भी जो बेसिक चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएंगी। इसमें क्वेश्चन नंबर टू में है, आपके पास एक M1 मास का सिलेंडर है, M1 मास का। अच्छा, वेरीफाई करने के लिए मैं आपको उस वाले का आंसर बता देता हूँ, इसके प्रीवियस वाले क्वेश्चन का। उसका आंसर है वेलोसिटी यू इक्वल्स टू, जिसका प्रीवियस क्वेश्चन था यू इक्वल्स रूट ऑफ जी एल, रूट ऑफ जी एल मल्टीप्लाई बाई टू प्लस थ्री रूट थ्री डिवाइडेड बाई थ्री रूट थ्री डिवाइडेड बाई टू। ये इसका आंसर है जो इसका प्रीवियस क्वेश्चन था। ठीक है, वेरीफाई करें, जी एल स्क्वायर रूट ऑफ टू प्लस थ्री रूट थ्री अपॉन टू, इज दैट क्लियर? वैसे आपको क्वेश्चन सो पास ईयर्स के पेपर से एंड ऑल सब जगह से मिल जाता, बट इन दिस स्प्रिंट ऑफ माइंड आई वॉन्ट टू मेक इट ए कम्प्लीट स्प्रिंट, तो आपको आंसर भी पता है और मेरे जो कॉन्सेप्ट होंगे इसमें डेफिनेटली कुछ एक ऐसे कॉन्सेप्ट कवर होंगे कि आई होप कि इस साल के जेई एडवांस के पेपर में आपको इसमें से कुछ कॉन्सेप्ट पे बेस्ड क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेंगे। ठीक है ना, नाउ से अब आप देखेंगे, ये एक सिलेंडर है, इसका मास M1, लाइंग ऑन ए रफ फ्लोर एंड ऑन इट देर इज ए, इसका मास M1 है, इट्स मास इज M1 एंड ऑन इट देर इज ए प्लैंक ऑफ मास M2 एंड देर इज फ्रिक्शन, एनफ फ्रिक्शन बिटवीन द प्लैंक एंड द सिलेंडर ऑल्सो, प्लैंक और सिलेंडर के बीच में भी एनफ फ्रिक्शन है, यहाँ पे भी फ्रिक्शन इज एनफ। वी अप्लाई ए फोर्स एफ ऑन द प्लैंक अलॉन्ग दिस डायरेक्शन, सो एफ इज ए नोन पैरामीटर, एम वन इज ए नोन पैरामीटर, एम टू इज ए नोन पैरामीटर, इट इज गिवन दैट फ्रिक्शन एट ऑल द कॉन्टेक्ट्स एट दिस कॉन्टेक्ट एंड एट दिस कॉन्टेक्ट इज एनफ, सो दैट द मोशन इज वॉट इट्स प्योर रोलिंग, प्योर रोलिंग मीन्स रोलिंग विदाउट स्लिपिंग, इट्स वॉट रोलिंग विदाउट स्लिपिंग। नाउ वॉट हैज बीन आस्क्ड इज, पहली चीज़ पूछी गई है कि एक्सेलरेशन ऑफ द प्लैंक एंड द सेंटर ऑफ मास, एक्सेलरेशन ऑफ द प्लैंक एंड द सेंटर ऑफ मास ऑफ द सिलेंडर इन मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ऑन कॉन्टेक्ट पॉइंट, एक्सेलरेशन ऑफ द प्लैंक एंड ऑफ द सेंटर ऑफ मास ऑफ द सिलेंडर एंड फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एट बोथ द कॉन्टेक्ट्स, बोथ द
कॉन्टैक्ट्स, आप ठीक से देखना, बिकॉज सी आप इसे आगे की ओर फोर्स लगा रहे हैं और ये सब कुछ प्योर रोलिंग में है, राइट right? तो इसके ऊपर जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन लगेगा यहाँ पे, इसकी प्योर रोलिंग के लिए हमने लिया, इसका फोर्स ऑफ फ्रिक्शन F1 आगे की ओर है, इसका जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है इसके ऊपर हमने किस ओर लिया, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इसके ऊपर लिया F1 आगे की ओर है, इज दैट क्लियर? अब यहाँ पे फोर्स ऑफ फ्रिक्शन सिलेंडर के ऊपर फोर्स ऑफ फ्रिक्शन किस ओर होगा, दो इसके ऊपर जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन होगा F2 दैट विल बी इन द बैकवर्ड डायरेक्शन प्लैंक के ऊपर, ठीक है ना, क्योंकि प्लैंक की टेंडेंसी इसके रिलेटिव जाने की है, इसके रिलेटिव आगे मूव करने की है, सो दैट विल बी व्हाट F2, तो दैट मीन्स कि सिलेंडर के ऊपर जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन F2 होगा दैट विल बी व्हाट इट मीन द फॉरवर्ड डायरेक्शन. नाउ व्हाट वी डू, वी मेक द इक्वेशंस हियर, लेट द एक्सेलरेशन ऑफ द सेंटर ऑफ मास ऑफ द सिलेंडर इज व्हाट a, सेंटर ऑफ मास ऑफ द सिलेंडर का एक्सेलरेशन कितना a है, सो व्हाट वी हैव F1 प्लस F2 इक्वल्स टू मास M1 इंटू a, F1 प्लस F2 इक्वल्स टू व्हाट मास M इंटू a, और जब इसकी प्योर रोलिंग है दिस रोटेशन विल बी लाइक दिस, सो इस ओर का टॉर्क क्या हो गया F2 इंटू r, इसके रेडियस r है, इट्स गिवन दैट रेडियस इज r, F2 इंटू r माइनस F1 इंटू r, दिस इज द टॉर्क अबाउट द सेंटर दैट बी कॉल्ड व्हाट i अल्फा, सो F2 इंटू r माइनस F1 इंटू r इक्वल्स टू i, I will be half M1 R square into what alpha, half M1 into R square into what alpha, this is the expression. Now what we do, because this is the pure rolling, there is rolling without slipping, so that means F2 into R, ek R will be cancelled, so this becomes F2 minus F1 equals to half M1 into R, and alpha will be equal to what? A by R. So this R also gets cancelled. That means F2 minus F1 equals what? Half M1 into A. Now for the Planck, you see, for the Planck we have F minus F2 is equal to what? Mass M2 into 2A. Do you understand this? If there is no slipping between this point and this point, there is no slipping between the Planck and the point of contact of the cylinder, then the acceleration of the topmost point of the cylinder will be what? 2a. Because see, its acceleration is what? A. So during pure rolling, the acceleration of topmost point will be what? 2a. And the same should be the acceleration of the Planck also, because there is no slipping between them. So that means what? Acceleration of the topmost point in contact will also be what? 2a. So that becomes m2 into 2a. Now see here, this is the first equation. This is the second equation. Now what we do, मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड करता हूँ, फर्स्ट प्लस सेकेंड, सो फ्रॉम द फर्स्ट प्लस सेकेंड F1 यहाँ पे पॉजिटिव है, F1 यहाँ नेगेटिव, दिल बी कैंसल्ड, ट्वाइस ऑफ F2, ट्वाइस ऑफ F2 इज इक्वल टू M1A प्लस हाफ M1A, सो दैट बिकम्स वॉट 3/2 M1 इंटू A, ट्वाइस ऑफ F2 इक्वल्स वॉट 3/2 M1 इंटू A. Now see from here we have F minus twice of F2. So twice of F2 means what? This becomes 3/2 F minus F2. F2 is what? 3/4 M1 into A equals what? Twice of M2 into A. So through this equation we get that F is equal to twice of M2 plus 3/4 of M1 into what? A. Is that clear? So the one question was that what is the acceleration of the center of mass of the cylinder? So acceleration of the center of mass of the cylinder from this equation becomes what? A equals to F upon twice of M2 plus 3/4 of M1. 3/4 of M1. This is the acceleration of center of mass. Now what will be the acceleration of the Planck? Acceleration of the Planck will be what? 2a. So acceleration of the Planck is the of the center of mass of the cylinder, and acceleration of the Planck that becomes twice of a center of mass. So you'll keep this value of here, you'll get that. Now see, we have to get the value of what? F1 and F2. So from here you can get what? Twice of F2 is equal to 3/2 M1.
So F2 is equal to 3 by 2 M1 into A. We have got the value of A. From here we have got the value of what? A. A equals to this much. So we'll keep this value of A here. We'll get what? F2. So we'll get the value of F2. Then see for F1 also. See for F1 is, F1 is the force of friction between what? F1 is the force of friction at this point. So for F1 we have this equation. We got the value of F2. And for F1, look at this equation. In this equation, what we have? In this equation you have acceleration A, whose value you have already got. You have the value of what? F2, its value you have already got. So keep the value of A and F2 here, you'll get the value of what? F1. Chain. मैं आपको इनके एक्सेशन की वैल्यू निकाली दी, उसके बाद फिर सारी चीज़ें आ जाती हैं. F1 भी आ गया, F2 आ गया, प्लैंक का एक्सेलरेशन भी आ गया है. सो मैं आपको इनका, ठीक है ना, ये आसान सी चीज़ है इसे सॉल्व करना. सो मतलब ऑलमोस्ट वी हैव रीच टू द सॉल्यूशन. सो आई एम नॉट टेलिंग यू द कि आई एम नॉट टेलिंग द कम्प्लीट सॉल्यूशन. इज़ दैट क्लियर? इज़ दैट क्लियर? मीन्स व्हाट द इंपॉर्टेंट पॉइंट वॉज दैट कि जब इसके ऊपर फोर्स एफ आगे लगा रहे हैं, इसके ऊपर फोर्स ऑफ फ्रिक्शन प्लैंक के ऊपर पीछे लगा, द सेम फोर्स ऑफ फ्रिक्शन विल बी एक्टिंग ऑन द टॉप ऑफ द सिलेंडर इन द फॉरवर्ड डायरेक्शन. यहाँ से फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एफ वन आगे लगा. ऐसे केसेस में ये पहले से पता नहीं होता कि यहाँ पे फोर्स ऑफ फ्रिक्शन आगे लगेगा पीछे लगेगा. आपने आगे ले लिया, अगर सॉल्व करने से एफ वन निगेटिव आता तो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन पीछे होता, और अगर एफ वन पॉजिटिव आता तो आगे होता. इज दैट क्लियर? और यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन इज नॉट नोन, बट डोंट वरी अबाउट दैट. बस ये गिवन है कि जो मोशन है वो प्योर रोलिंग का है. तो आपने सिलेंडर के लिए F2 प्लस F1 इक्वल टू मास M1 इनटू A, फिर आपने सिलेंडर के अबाउट टॉर्क लिया. रोटेशन क्योंकि इस सेंस का होगा तो F2 इनटू R का जो सेंस है टॉर्क का वो क्लॉकवाइज है, इसका टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज है. सो नेट क्लॉकवाइज टॉर्क आ गया एफ टू आर माइनस एफ वन आर इक्वल टू आई अल्फा. आई की वैल्यू हाफ एम वन आर स्क्वायर, और अल्फा क्योंकि प्योर रोलिंग है ए बाई आर. उन इक्वेशन से आपने ऐड किया और उससे वैल्यू किसकी आ गई? F2 की वैल्यू आ गई. नाउ व्हेन यू कीप दिस वैल्यू ऑफ F2 इन दिस इक्वेशन जो कि प्लैंक के लिए बनाए हैं, F माइनस F2 इक्वल्स टू मास M2 इनटू 2A. सो दिस वाज वन मोर कॉन्सेप्ट कि यहां पे 2A आएगा क्योंकि इसके टॉप मोस्ट पॉइंट से कनेक्टेड है, देयर इज नो स्लिपिंग. सो टॉप मोस्ट पॉइंट का जो एक्सेलरेशन होगा सिलेंडर का, वही एक्सेलरेशन प्लैंक का है. तो उससे आपने F2 की वैल्यू डाली, यू गॉट द वैल्यू ऑफ A. A से 2A मिल गया, फिर F2 मिल गया, और फिर क्या हुआ? यू गॉट द वैल्यू ऑफ व्हाट? F1 की वैल्यू भी आ गई. नाउ यू सी, जो मेरा नेक्स्ट एग्जाम्पल है, वो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो भी किसमें से है? दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो फ्रॉम द रोटेशन डायनेमिक्स. ठीक है ना, आप ठीक से कैलकुलेशन के पैटर्न्स एंड ऑल आप ठीक से देखेंगे. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट. इसमें क्या है? इसमें क्वेश्चन नंबर थ्री में ये दो डिस्क है. ठीक है ना, दिस वन डिस्क एंड दिस अनदर डिस्क. मास ऑफ ईच डिस्क इज, जो हर एक डिस्क है इसका, हर एक डिस्क का जो मास है इट इज एम इक्वल्स टू 2 kg. मास एम इज वॉट? 2 kg, राइट? हर एक डिस्क का. और रेडियस आर डिस्क का कितना है? इट्स 10 cm. जो हर एक डिस्क का रेडियस आर है दैट इज वॉट? 10 cm. इन बोथ द डिस्क आर कनेक्टेड बाई ए मासलेस रिजिड रॉड. दिस मासलेस जो रॉड है, रॉड इज मासलेस रिजिड, और इसकी लेंथ जो एल है रॉड की दैट इज 20 cm. मतलब रेडियस की दोगुनी है, एल इज वॉट? 20 cm. और ये जो सिस्टम है एक ट्रक के ऊपर रखा हुआ है. दिस लाइंग ऑन वॉट? दिस लाइंग ऑन ए ट्रक. ठीक है ना, और जो इस सिस्टम की एक्सिस है वो ट्रक के मोशन के परपेंडिकुलर है. जैसे बोला गया कि जो ट्रक है इट इज एक्सेलरेटिंग अराउंड द एक्स डायरेक्शन. ये सिस्टम एक ट्रक के ऊपर है, मतलब ट्रक की फ्लोर पे है. ट्रक की जो फ्लोर है इट्स ए रफ फ्लोर. ठीक है ना, सो दिस सिस्टम इज लाइंग ऑन ए रफ फ्लोर ऑफ ए ट्रक. रफ फ्लोर ऑफ ए ट्रक. और ट्रक का क्या है? एक्सेलरेटिंग अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस विद एक्सेलरेशन विद एक्सेलरेशन 9 m/s². वॉट? 9 m/s² के एक्सेलरेशन से ट्रक आगे की ओर क्या कर रहा है? एक्सेलरेट कर रहा है एक्स एक्सिस के अराउंड. इज दैट क्लियर? और ये जो एक्सिस की डायरेक्शन है वो क्या है? वाई एक्सिस है. दिस वाई एक्सिस. एंड
अपवर्ड डायरेक्शन जो होगा वर्टिकल या अपवर्ड डायरेक्शन, दैट इज व्हाट जेड एक्सिस। ये डिस्क्रिप्शन यहां पे किया दिया गया है, ये डिस्क्रिप्शन है, दिस डिस्क्रिप्शन इज गिवन हियर, इज दैट क्लियर। दोनों डिस्क का मास, इसका भी 2 kg, इसका भी 2 kg, रिजिड रॉड की लेंथ 20 cm, डिस्क रेडियस 10 cm और ट्रक की फ्लोर रफ है, ठीक है ना। जो एक्सिस है इसकी सिस्टम की वो वाई एक्सिस के लॉन्ग है, ट्रक का एक्सलेशन उसके परपेंडिकुलर है, एक्स एक्सिस के लॉन्ग है। और बोला कि जब ट्रक एक्सलेट करता तो इसका क्या होता है, इसमें रोलिंग विदाउट स्लिपिंग, इसमें सिस्टम में क्या होता है, रोलिंग विदाउट स्लिपिंग, दिस द काइंड ऑफ मोशन दैट इज टेकिंग प्लेस, इस तरीके से रोलिंग विदाउट स्लिपिंग। अब आपसे जो पूछा गया वो है, फर्स्ट द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ऑन ईच डिस्क, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ऑन ईच डिस्क। मैं आपको जो फिगर बना रहा हूँ एक एक डिस्क का ही बना रहा हूँ, जैसे कि आप देखोगे फिगर समझना, ये एक्स एक्सिस है और ट्रक इस ओर एक्सेलरेट हो रहा है, तो जो स्यूडो फोर्स लगेगा वो स्यूडो फोर्स हर एक डिस्क के ऊपर किस ओर लगेगा, ट्रक के एक्सेलरेशन के ऑपोजिट पीछे की ओर लगेगा। जैसे मैं यहाँ पे आपको एक डिस्क के लिए बना रहा हूँ, ये एक डिस्क है, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है जिस ओर ट्रक एक्सेलरेट कर रहा है, तो स्यूडो फोर्स लगेगा इस ओर मास एम इंटू ए, दैट इज वॉट 2 × a, ए इज द एक्सेलरेशन ऑफ वॉट, ए जो है ट्रक का एक्सेलरेशन है, इट इज ए इक्वल टू 9, ठीक है, इतना स्यूडो फोर्स। ये जब स्यूडो फोर्स लगेगा तो इसकी टेंडेंसी ट्रक के सरफेस के रिलेटिव पीछे जाने की होगी, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एफ क्या होगा, आगे की ओर रहेगा। सो अब यहाँ पे क्या आया कि ट्रक के रिलेटिव ये रोल करेगा पीछे की ओर, ट्रक के रिलेटिव क्या होगा, जो डिस्क है डिस्क का एक्सेलरेशन ट्रक के रिलेटिव क्या होगा, पीछे की ओर। तो एक्सेलरेशन कितना होगा, स्यूडो फोर्स 2a, इक्वेशन यहाँ पे स्यूडो फोर्स 2a माइनस फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इक्वल्स मास m 2 kg, मास इसका कितना 2 kg, तभी तो मास m इंटू ए वॉज अ स्यूडो फोर्स, लेकिन एक इसका एक्सेलरेशन था ट्रक का था, इक्वल्स मास m इंटू वॉट a डैश, a डैश इज द एक्सेलरेशन ऑफ दिस सिस्टम विद रिस्पेक्ट टू ट्रक, ये ट्रक के रिलेटिव है। जैसे आप बोलो कि आप सेंटर ऑफ मास पे स्यूडो फोर्स लगाते, बात एक ही है, सेंटर ऑफ मास पे लगाता, मैंने एक एक डिस्क के लिए अलग अलग कर लेता हूँ, व्हाट इज हैपनिंग विद वन डिस्क द सेम विल हैपन विद द अदर डिस्क ऑल्सो, है ना। सो इससे देखो आपका आ गया कि 2 × a दैट इज वॉट 2 × 9 माइनस एफ फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इक्वल्स टू 2 × a डैश। अब इसके ऊपर टॉर्क लेगा फोर्स एफ का, तो फोर्स एफ का जो टॉर्क होगा दैट बी एफ इंटू रेडियस आर दैट बी करो आई एल्फा, सो हाफ एम आर स्क्वेयर, एम इज वॉट 2, आर इज वॉट 0.1 स्क्वेयर, रेडियस आर इज वॉट 0.1 आर स्क्वेयर, सो दैट बी कम्स इक्वल टू, मैं इस इक्वेशन को थोड़ा यहाँ लिख देता हूँ, दिस वॉज 2a माइनस स्यूडो फोर्स माइनस एफ इज इक्वल वॉट मास एम 2a डैश, इज दैट क्लियर, जो कि यहाँ पे भी लिखा हुआ है। नाउ सी हाफ एम आर स्क्वेयर और एल्फा की वैल्यू क्या होगी, ए डैश बाई आर, एल्फा बी वॉट ए डैश बाई आर, आर इज वॉट 0.1। सो आप देखोगे इसे भी अभी चाहो तो आर स्क्वेयर ही कर लो, वो बाद में कैंसिल हो रहा है, एक आर से आर कैंसिल, इस आर से आर कैंसिल, सो एफ की वैल्यू जो आ गई यहाँ से, एफ बिकम्स इक्वल वॉट, ए बिकम्स हाफ से हाफ कैंसिल और आर स्क्वेयर ऑलरेडी कैंसिल, सो एफ इक्वल्स वॉट ए डैश, एफ की वैल्यू क्या आ गई ए डैश, ये एफ की वैल्यू आपने ए डैश यहाँ पे डाल दी, तो इन दोनों इक्वेशन से क्या आ गया 9 × 2 दैट इज वॉट 18, 9 × 2 इज वॉट 18, और ये एफ उसको ट्रांसफर हो गया, एफ मीन्स वॉट ए डैश, सो दैट इज वॉट 3 a डैश, सो ए डैश इज इक्वल वॉट 6, ए डैश की वैल्यू हो गई 6 m/s² और फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एफ किसके इक्वल है ए डैश, सो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एफ बिकम्स इक्वल वॉट, इट बिकम 6 N, जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है 6 N। अच्छा अगर वेक्टर फॉर्म में फोर्स ऑफ फ्रिक्शन को लिखना है तो वेक्टर फॉर्म में फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एफ कितना आ गया, इट इज माइनस ऑफ 6 i कैप, इट इज वॉट माइनस ऑफ 6 i कैप। तो पहला पार्ट तो यही था कि कैलकुलेट द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ऑन ईच डिस्क, सो ऑन ईच डिस्क इन द वेक्टर फॉर्म इट इज द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन। दूसरा पार्ट था मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑफ द फ्रिक्शनल टॉर्क अबाउट ओ सेंटर ऑफ मास ऑफ द सिस्टम, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑफ फ्रिक्शनल टॉर्क अबाउट ओ सेंटर ऑफ मास ऑफ ईच
टॉर्क मींस ये ओ बोला गया, इसके अबाउट टॉर्क का मैग्नीट्यूड और टॉर्क का जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन दोनों डिस्क के ऊपर लग रहा है, जो दोनों डिस्क के ऊपर फोर्स ऑफ फ्रिक्शन लग रहा है, ठीक है ना, तो उन फोर्स ऑफ फ्रिक्शन का टॉर्क आई कैप जे कैप के कैप के फॉर्म में आपको वेक्टर फॉर्म में भी निकालना है और उसका मैग्नीट्यूड भी निकालना है। मैं एक निकाल लेता हूँ और आपको तरीका बता देता हूँ कैसे। लुक एट दिस, जो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन है इसके ऊपर आप ठीक से देखना, सबसे पहले मुझे टॉर्क इस पॉइंट ओ के अबाउट निकालना है, तो मैं इस वाले पॉइंट का पोजिशन वेक्टर जो होगा ओ के अबाउट इस वाले पॉइंट का जहाँ पे फोर्स लग रहा आप पर थे आर क्रॉस एफ, और आर क्या होता है, आर उस पॉइंट का पोजिशन वेक्टर होता है जिस पॉइंट पे फोर्स लग रहा होता है, किसके अबाउट, जिस पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालना होता है, टॉर्क आपको सेंटर ऑफ मास ओ के अबाउट निकालना है। सो दिस इज द पोजिशन वेक्टर ऑफ दिस पॉइंट, सी ये पोजिशन वेक्टर ऑफ दिस पॉइंट। अब ये सिस्टम जो ऐसे है यहाँ पे, वो सिस्टम मान लिया आपके लिए, मैंने बोला ये पॉजिटिव एक्सेस है और ये सिस्टम ऐसे है आपके लिए, है ना, जो ऐसे है वो सिस्टम इस तरीके से है, तो आपकी ओर हो गया निगेटिव वाई एक्सेस, बोर्ड की ओर हो गया पॉजिटिव वाई एक्सेस, आगे हो गया प्लस एक्स, पीछे हो गया माइनस एक्स, ऊपर क्या हो गया, ऊपर क्या आ गया जेड, और नीचे आ गया माइनस जेड। जिसका जो पोजिशन वेक्टर आएगा, मैं इसका पोजिशन वेक्टर लिख रहा हूँ वेक्टर आर वन, वेक्टर आर वन बी कम्स इक्वल टू, इसका पोजिशन वेक्टर आप ठीक से देखना, वाई कोऑर्डिनेट नेगेटिव में कितना हुआ, इट इज दिस व्हाट माइनस पॉइंट वन, ठीक है ना, जिसका वाई कोऑर्डिनेट, और एक्स कोऑर्डिनेट इसका क्या हुआ, जिसका एक्स कोऑर्डिनेट होगा इस पॉइंट का। आप देखो यहाँ पे मुझे इसके रिस्पेक्ट में निकालना है, तो इसके रिस्पेक्ट में जो इसका लोएस्ट पॉइंट है, जो डिस्क का पॉइंट पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या हुआ, जीरो। किस तरीके से, ये एक्स एक्सिस हुई, इज दैट क्लियर, तो ये पॉइंट एग्जैक्टली इसी के नीचे तो है, जिसका सेंटर होगा डिस्क का वो एग्जैक्टली क्या हुआ, इसी पॉइंट पे हुआ, तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या आ गया, जीरो। एक्स कोऑर्डिनेट इसके रेस्पेक्ट में क्या आ गया, जीरो, और वाई कोऑर्डिनेट कितना आ गया, माइनस ऑफ पॉइंट वन, क्योंकि ये पूरा पॉइंट टू था, ये पॉइंट वन है, माइनस ऑफ पॉइंट वन जे कैप, एंड जेड कोऑर्डिनेट क्या है, नीचे की ओर, कितना पॉइंट, ठीक है ना, ये भी माइनस है और ये भी क्या हो गया, माइनस ऑफ 0.1 के कैप, इज दैट। अब आपको आर वन पता और एफ पता वेक्टर फॉर्म में, तो टॉ वन इक्वल्स वॉट आर वन क्रॉस एफ, तो इससे सिंपल क्रॉस प्रोडक्ट, आप क्रॉस प्रोडक्ट निकालोगे, आई कैप जे कैप के कैप के फॉर्म में टॉर्क भी आ गया और उसका मैग्नीट्यूड भी निकालोगे। जो टॉर्क का मैग्नीट्यूड आता है, यू कैन नोट डाउन द आंसर, जो टॉर्क का मैग्नीट्यूड आता है वो आता है 0.85 न्यूटन, जो टॉर्क का मैग्नीट्यूड आता है, दैट इज व्हाट टॉर्क टाउ वन इक्वल्स टू टॉर्क टाउ टू इक्वल्स टू 0.85 न्यूटन। और ये आसान सा है, कुछ बहुत टफ नहीं है, है ना, बट आपको देखो एक्चुअली यही जेई एडवांस के पेपर का नेचर है, जो पैरामीटर्स पूछेंगे हो सकता वो टफ ना हो, बट आपको ये सब इमेजिन करना पड़ता है। जैसे हाँ इमेजिन करना पड़ा, ट्रक की डायरेक्शन एक्स एक्सिस सो रहे, क्योंकि जो आपको फिगर वहाँ पे देंगे, दे ट्राई टू मेक यू थ्री डी काइंड ऑफ फिगर, बट थ्री डी फिगर वहाँ पे बन तो नहीं सकता है, बनेगा तो टू डी प्लेन में, तो आपको इमेजिन करना पड़ा कि कौन सी पॉजिटिव एक्स एक्सिस हुई, कौन सा पॉजिटिव वाई है, कौन सा निगेटिव वाई है, क्या जेड है, सो दैट कि जो इस डिस्क का पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में, उसका पोजिशन वेक्टर आपने ओ के रेस्पेक्ट निकाला, जिससे आपको इसका पोजिशन वेक्टर निकालना होता, इसका पोजिशन वेक्टर आर टू क्या आता, इसका पोजिशन वेक्टर में आई कैप वाला पार्ट तो नहीं होगा, क्या आएगा, एक पार्ट, एक आएगा प्लस 0.1 जे कैप एंड माइनस 0.1 के कैप, ये इसका जाता, फिर आर टू आ गया, फोर्स एफ नोनी है, आर क्रॉस एफ आप उसका भी निकाल दोगे। सो दिस वॉज द क्वेश्चन नंबर 3 ऑफ द एग्जाम्पल। नाउ सी क्वेश्चन नंबर 4 जो है एग्जाम्पल का, आप वो देखेंगे, ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर 4। तो जो क्वेश्चन नंबर 4 में कॉन्सेप्ट है, वो कॉन्सेप्ट इसके पहले और इसके बाद जेई में, जेई मींस आईआईटी जेई और द जेई एडवांस, इसमें इस तरह के कॉन्सेप्ट कई बार रिपीट हुआ है, और आई फील कि जेई लगातार इस तरह के कॉन्सेप्ट को एडवांस लेवल पे रिपीट करता है। आप ठीक से देखना, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 4। First of all, I describe the question number 4. And this question number 4 is a very
very important kind of question means in terms of what concept, whatever concepts have been used, this particular question gives you the full insight of all these kind of concepts. So try to understand that very well. The question is what? These are two metal planks, one which is fixed, the other perpendicular to it. They are like this. These two metal planks are fixed. They are mutually perpendicular. And in between them, this is a laminar plate of mass 30 kg. And this laminar plate of mass 30 kg can rotate freely about axis AB. The axis AB is passing through what? Junction of the two fixed metal plates. And about that axis AB, this laminar plate can rotate freely. Now on the metal plates, there are two rubber planks, P and Q, at a distance 0.5 meter from the axis AB. The distance 0.5 meter has been chosen such that ki jab ye metal plate, jo laminar plate hai, this laminar plate strikes to the rubber pad and comes back. The rubber pad will exert some impulse. This will exert some impulse on the laminar plate. In the impulse thus exerted is what? Impulse exerted is 6 Newton second. The laminar plate strikes to one of the rubber pad. It strikes to one of the rubber pad. And rubber pad exert an impulse of 6 Newton second on the laminar plate. In this distance 0.5 meter, which is the distance of P and Q from the axis AB, this has been chosen such that the hinge AB does not exert any force on the laminar plate. जो laminar plate है उसके ऊपर ये distance इस तरीके की select की गई कि इससे कोई force नहीं आता. मैं आपको याद दिलाऊँ, अपने previous जो मेरे previous स्प्रिंट थे जी एडवांस के लिए, मैंने बताया था आपसे, जैसे एक रॉड है तो रॉड में हम एक्सिस से कितनी दूर डिस्टेंस पे एक फोर्स एफ लगाएं सो दैट द एक्सिस डज नॉट एक्सर्ट एनी फोर्स ऑन द रॉड. ये बिल्कुल वैसे ही कॉन्सेप्ट को यूज़ किया गया कि उन्होंने ये डिस्टेंस इस तरीके की सिलेक्ट की है रबर पैड की कि जब रबर पैड इसके ऊपर एक इम्पल्स देता है तो उस केस में जो एक्सिस ए बी है दैट डज नॉट एक्सर्ट एनी इम्पल्स ऑन द लेमिनर प्लेट. वो इसे कोई भी इम्पल्स नहीं दे. और ये भी बोला कि इनिशियली जो लेमिनर प्लेट है इसकी एंगुलर वेलोसिटी ये पी से स्ट्राइक करता है, तो इसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या थी? 1 रेडियन पर सेकेंड थी. और किस और? क्लॉकवाइज सेंस में. तो इससे स्ट्राइक करेगा, फिर इम्पल्स मिलेगा, फिर वापस से आएगा, फिर एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेगा. पहले क्लॉकवाइज, इसकी एंगुलर वेलोसिटी कितनी? 1 रेडियन पर सेकेंड, ठीक है ना. और इसका मास है 30 kg और इस लैमिनर प्लेट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया है 1.2 kg/m². किसके अबाउट? अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट. और इसके सेंटर ऑफ मास की एक्सिस से ए बी से डिस्टेंस कितनी है दैट इज नॉट नोन. वो डिस्टेंस पूछी गई है जो एक्सिस ए बी से इसके सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस है, लैमिनर प्लेट के सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस, वो पूछी गई है. इज दैट क्लियर? अब आप देखो, आपने कॉन्सेप्ट क्या अप्लाई किया? जो आपने कॉन्सेप्ट अप्लाई किया, मैं जल्दी से इसे एक बार क्वेश्चन को फिर से एक बार बता दूं. इसके पहले मैं माइक्रोफोन नहीं लगा पाया था. सुनाओ से मैंने बोला कि जो लैमिनर प्लेट है इसका मास 30 kg और ये जो दोनों मेटल प्लेट्स हैं, फिक्स्ड मेटल प्लेट्स, इनके बीच में ये फ्री है एक्सिस ए बी के अबाउट मूव करने के लिए. और जो ये लैमिनर प्लेट है इसके सेंटर ऑफ मास की यहाँ से डिस्टेंस नहीं दी गई, इसका मास 30 kg और मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट एन एक्सिस दैट पासिस टू द सेंटर ऑफ मास ऑफ द लैमिनर प्लेट और वो एक्सिस ए बी के पैरेलल है उसके अबाउट 1.2 kg/m². सो पहले लैमिनर प्लेट इस वाली मेटल प्लेट से स्ट्राइक करती है विद इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी व्हाट? 1 रेडियन पर सेकेंड. और इन दोनों मेटल प्लेट्स में दो ऑब्स्टिकल है पी और क्यू.
जो दो ऑब्स्टिकल है पी एंड क्यू, पी की डिस्टेंस यहाँ से 0.5 मीटर और क्यू की भी डिस्टेंस यहाँ से एक्सिस से 0.5 मीटर है, और ये डिस्टेंस ऐसी है कि ये डिस्टेंस ऐसी सिलेक्ट की गई है कि जिस डिस्टेंस के लिए जब रबर पैड इसे इम्पल्स देता है तो एक्सिस ए बी इसे कोई भी इम्पल्स लैमिनर प्लेट को नहीं देती है। तो बोला गया है कि इसके सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस एक्सिस ए बी से क्या होगी, यह हमें बताना है। चेन और जब ये स्ट्राइक करता रबर पैड पे तो रबर पैड इसे इम्पल्स कितना देता, 6 न्यूटन पर सेकेंड। ठीक है ना, सब आप देखेंगे। ये बिल्कुल पहला कॉन्सेप्ट तो इसका वही हुआ जैसे आपसे बताया था कि एक रॉड है एम आर लेंथ की और उसमें हम कितने डिस्टेंस दूर यहाँ से एक्सिस से इम्पल्स दें सो दैट कि एक्सिस इसे कोई भी इम्पल्स ना दे, पहला वही कॉन्सेप्ट हुआ। अब आप देखो कि रबर पैड ने इसे बैकवर्ड डायरेक्शन में इम्पल्स कितना दिया, 6 न्यूटन सेकेंड। तो उस इम्पल्स का जो एंगुलर इम्पल्स हो गया, एंगुलर जो इसका एंगुलर इम्पल्स आ गया, एंगुलर इम्पल्स कितना हो गया, 6 × 0.5। और ये एंगुलर इम्पल्स क्या करेगा, दैट विल कॉज द चेंज ऑफ एंगुलर इम्पल्स। बाद में इसकी एंगुलर वेलोसिटी क्या हो गई, बाद में इसकी एंगुलर वेलोसिटी हो गई एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, पहले थी एंटी क्लॉकवाइज, बाद में क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ओमेगा 2 हो गई। तो चेंज ऑफ एंगुलर इम्पल्स कितना हुआ, आई बिकम्स 1.2 जो कि उस एक्सिस के अबाउट है जो अपने सेंटर ऑफ मास के अबाउट, बट हमें ए बी के अबाउट चाहिए, प्लस वॉट एम की वैल्यू क्या आ गई, 30 × आर स्क्वेयर, आर हमें नो नहीं है सो एम चेन प्लस एम आर स्क्वेयर फ्रॉम द थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस इज द आई इंटू ओमेगा चेन ऑफ ओमेगा आई इंटू डेल्टा ओमेगा, सो डेल्टा ओमेगा बी कम्स आउट ओमेगा 2 + 1। आप समझिए वाई ओमेगा 2 + 1। बाद वाला डायरेक्शन क्लॉकवाइज मैंने पॉजिटिव ले लिया तो एंटी क्लॉकवाइज क्या हुआ, नेगेटिव। सो चेन ऑफ ओमेगा कितना आ गया, ओमेगा 2 − −1 दैट इज वॉट ओमेगा 2 + 1। सो यू गॉट वन इक्वेशन दिस। नाउ सी द अदर इक्वेशन, दूसरा इक्वेशन ये हुआ इस लैमिना का कुछ इम्पल्स मिला, वो इम्पल्स कितना मिला, इस डायरेक्शन में इम्पल्स मिला, इम्पल्स मिला 6। इम्पल्स विल बी इक्वल वॉट, क्योंकि यहाँ से एक्सिस से कोई इम्पल्स नहीं मिल रहा है, सो इम्पल्स इक्वल्स वॉट चेंज ऑफ मोमेंटम, चेंज ऑफ मोमेंटम बिकम्स वॉट मास इज 30, चेंज ऑफ वेलोसिटी, बाद में इसकी वेलोसिटी v2 हो गई और v2 की वैल्यू क्या हुई, ओमेगा v2 की वैल्यू, मैं सेंटर ऑफ मास की बात कर रहा हूँ, तो सेंटर ऑफ मास की जो डिस्टेंस है यहाँ से वो r है और ओमेगा 2 से रोटेट करा तो वेलोसिटी क्या आ गई, ओमेगा 2 × r जो कि r हमें कैलकुलेट करना है, ओमेगा 2 × r। और पहले एंगुलर वेलोसिटी क्या थी, ओमेगा 1 था 1 तो 1 × r, सो दैट इज व्हाट दिस प्लस 1 × r दैट इज व्हाट r की वेलोसिटी हो गई, ये पहले वाली वेलोसिटी 1 × r, 1 इज द एंगुलर वेलोसिटी पहले, सो सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस r है सो दैट बिकम्स व्हाट 1 × r, और ये नेगेटिव था तो चेन ऑफ वेलोसिटी बाद वाली वेलोसिटी माइनस पहले वाली वेलोसिटी जो कि नेगेटिव है सो दैट विल बिकम व्हाट प्लस। आप देखें इन दोनों इक्वेशंस में अननोन्स कितने हैं, r और ओमेगा 2, देयर आर 2 अननोन्स। जैसे मैं यहां से ओमेगा 2 को एलिमिनेट कराता हूं, ओमेगा 2 की वैल्यू एक इक्वेशन से दूसरे इक्वेशन में डालते हैं तो r में जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन आई उससे r की दो वैल्यूज आती हैं, वन वैल्यू ऑफ r कम्स टू बी 0.4 मीटर, द अदर वैल्यू ऑफ r कम्स टू बी इक्वल व्हाट 0.1 मीटर। अब जब आप r के लिए 0.4 मीटर लेते हैं तो ओमेगा क्या आता, ओमेगा कम्स टू बी नेगेटिव, जबकि ओमेगा हमें पता है कि पहले ओमेगा एंटी क्लॉकवाइज था तो बाद में ओमेगा क्लॉकवाइज ही होना है, बाद में ओमेगा क्या होना है वो क्लॉकवाइज ही होना, दैट वी नो कि ओमेगा पॉजिटिव ही आना चाहिए, लेकिन ओमेगा क्या जाता अगर 0.4 मीटर में लेता हूँ तो ओमेगा कम्स टू बी व्हाट नेगेटिव, सो द करेक्ट वैल्यू ऑफ आर विल बी व्हाट, 0.1 मीटर इज द करेक्ट वैल्यू ऑफ आर जो आपसे पूछी गई थी। और जब आपको आर की वैल्यू पता लग गई, जब आपको यू गॉट द वैल्यू ऑफ आर सो आप उसे ओमेगा निकालोगे ओमेगा 2, तो ओमेगा 2 की वैल्यू जो आती है दैट कम्स टू बी 0. दैट कम्स टू बी 1 rad/s। सो इस क्वेश्चन में एक चीज़ और पूछी गई थी, किस तरीके से प्लेट पी से स्ट्राइक करेगी रबर पैड से फिर क्यू से स्ट्राइक करेगी तो कितनी देर के बाद, इस कितने बार स्ट्राइक करने के बाद ये रुक जाएगी, क्योंकि इसको ओमेगा जो पहले था पी से स्ट्राइक कर के पहले था कल डायरेक्शन चेंज हुआ, ओमेगा का मैग्नीट्यूड क्या आया, सेम आया, इट मीन्स व्हाट, ये कभी रुकेगी नहीं, इट विल कंटिन्यू इट्स मोशन बिटवीन द टू रबर पैड्स,
इट विल नॉट स्टॉप. सो यू सी दैट वाज अ गुड क्वेश्चन. मतलब यहाँ पे क्या हुआ, दोनों कॉन्सेप्ट यूज किए गए. एंगुलर इम्पल्स भी इसे इम्पार्ट नहीं हुआ, स्ट्राइक करने से एक्सिस ने कोई एंगुलर इम्पल्स भी इम्पार्ट नहीं किया. ऑल टुगेदर एक्सिस ने इसे कोई इम्पल्स भी इम्पार्ट नहीं किया. दोनों चीज़ें यूज हुई और साथ में डायरेक्शंस एंड ऑल वो सारी चीज़ें भी बड़े अच्छे कॉन्सेप्चुअली यूज़ की गई. थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस का भी यूज था. सो आई होप कि आप समझ गए. एंड दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट फॉर द जेई एडवांस. नाउ सी माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 5. सी द क्वेश्चन नंबर 5 इज, जो क्वेश्चन नंबर 5 है वो है कि यहां पे एक फिक्स्ड स्फीयर है. देयर इज अ फिक्स्ड स्फीयर हियर. ठीक है, एक स्फीयर है जो कि बिल्कुल फिक्स्ड है. और ठीक है, स्फीयर इज फिक्स्ड और एक ट्रायंगुलर वेज है. इट इज दिस. इसकी रेडियस आर है. इट्स रेडियस इज व्हाट, आर. और जो ट्रायंगुलर वेज है इस साइड है टू आर. ये जो स्फीयर इट इज फिक्स्ड जिसकी रेडियस आर है, ये ट्रायंगुलर इज, ये डायरेक्शन पॉजिटिव, दिस डायरेक्शन इज व्हाट, नेगेटिव एक्स एक्सिस. और इस ओर पॉजिटिव एक्स एक्सिस है. दिस इज द पॉजिटिव एक्स एक्सिस, दिस इज द नेगेटिव एक्स एक्सिस, नेगेटिव एक्स एक्सिस, राइट. इज दैट क्लियर. और साथ में जो वाई डायरेक्शन है, अवे फ्रॉम यू इज द पॉजिटिव वाई, टूवर्ड्स यू इज द नेगेटिव वाई, अपवर्ड्स इज प्लस के कैप, डाउनवर्ड्स इज माइनस के कैप. ऑल दिस डिस्क्रिप्शन इज गिवन इन द क्वेश्चन. बोला गया इस वेज की, ट्रायंगुलर वेज की इनिशियल वेलोसिटी जो थी, इसका मास एम है, इट्स मास इज एम, फ्लोर इज, जो ये फ्लोर है, ये फ्लोर स्मूथ है, और फ्लोर इज स्मूथ, इसकी वेलोसिटी इनिशियल है वी वन इज इक्वल टू माइनस ऑफ वी आई कैप. ये से स्फीयर से स्ट्राइक करता है ट्रायंगुलर वेज विद वेलोसिटी माइनस वी आई कैप. एंड कोलिजन इज इलास्टिक. कोलिजन कैसा है, इलास्टिक है, इलास्टिक कोलिजन है. अब आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है, वो क्वेश्चन ये पूछा गया है कि इस प्रोसेस में कोलिजन का जो टाइम ऑफ इम्पैक्ट है, लाइक इस स्ट्राइक करता है रिबाउंड्स बैक, टाइम ऑफ इम्पैक्ट इज डेल्टा टी. तो पूछा गया जो इसके ऊपर फोर्स लगेगा, फोर्स कितना एग्जर्ट करेगा, स्फीयर विल एग्जर्ट व्हाट फोर्स, फोर्स एग्जर्टेड बाय द स्फीयर ऑन वेज. जो ट्रायंगुलर वेज है उसके ऊपर कितना फोर्स ये वेज एग्जर्ट करेगा, दिस इज वन क्वेश्चन. और ये भी रखा कि उस फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन की जो डिस्टेंस है, जो इसके ऊपर फोर्स लगेगा, उस फोर्स की जो लाइन ऑफ एक्शन है, द डिस्टेंस ऑफ लाइन ऑफ एक्शन ऑफ फोर्स फ्रॉम द सेंटर ऑफ मास ऑफ द वेज इज h. सेंटर ऑफ मास इसकी जो डिस्टेंस है लाइन ऑफ एक्शन की, दैट इज व्हाट, इट इज h. तो आपको ये बताना है, और सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस h है. सो व्हाट यू हैव टू डू फाइंड इज कि व्हाट विल बी द टॉर्क ऑफ द नॉर्मल रिएक्शन. जो नॉर्मल रिएक्शन होगा n, जिसके ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगेगा, टॉर्क ऑफ नॉर्मल रिएक्शन अबाउट द सेंटर इक्वल्स टू व्हाट, सेंटर मीन्स सेंटर ऑफ मास, अबाउट द सेंटर ऑफ मास इज व्हाट, ये बताना है. अब ये जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें कि आपके मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे, और बस इसी एक्यूमेन को पहले से जनरेट करने की रिक्वायरमेंट होती है जेई एडवांस में, कि ये सारी चीज़ें आपको पॉइंट वाइज एक एक कॉन्सेप्ट ठीक से आता कि दिस विल हैपन, ये ऐसे होगा, ये ऐसे कैलकुलेट करना है. ये चीज़ें अगर आपको आती है, कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है, तो आपके जो जेई एडवांस में हैं कॉन्सेप्ट जो आते हैं रियली इसी टाइप के कॉन्सेप्ट होते हैं. अब आप देखो,
अगर कोलिजन परफेक्टली इलास्टिक है तो ये सेंटर मास वी आई कैप से माइनस वी आई कैप से सोर आया है और ये वापस किससे जाएगा, ये सोर जाएगा प्लस वी आई कैप से वापस जाएगा, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन है तो जिस वेलोसिटी से आया सेंटर मास उसी वेलोसिटी से वापस जाएगा। ठीक है ना, नाउ आई मेक ए फिगर, मैं जो फिगर बना रहा हूँ यहाँ पे, इस फिगर में थोड़ा चेंज लाता हूँ क्या, ये फिगर मैं बना रहा हूँ कि जिस मोमेंट पे ये ट्रायंगुलर वेज इसके कॉन्टैक्ट में आता है, मैं फिगर उस मोमेंट का बना रहा हूँ। ठीक है ना, ट्रायंगुलर वेज जब इसके कॉन्टैक्ट में आया सो इट इज़ लाइक दिस सी, इसकी जो साइड है दैट इज़ व्हाट टू आर, यहाँ से फोर्स एफ इस ओर लगा, फोर्स एफ इस ओर लगा, ये 60 डिग्री है, आप ठीक से देखना, ये 60 डिग्री, सो दिस इज व्हाट 30 डिग्री, ये 60 डिग्री क्योंकि ये पूरा 90 डिग्री है, फोर्स तो इसके सरफेस के नॉर्मल और स्फीयर के भी सरफेस के नॉर्मल एफ इस ओर लगा, 60 30 60, सो दिस 30, एफ का इस ओर कॉम्पोनेंट आ गया एफ कॉस 30, एफ का कॉम्पोनेंट क्या आ गया एफ कॉस 30 और एफ का डाउनवर्ड कंपोनेंट क्या आ गया एफ साइन 30, एफ का जो डाउनवर्ड कंपोनेंट दैट इज व्हाट एफ साइन 30, दिस इज द डाउनवर्ड कंपोनेंट ऑफ एफ। ठीक है ना, ये सेंटेंस इसके आगे कंटिन्यूड है, एफ साइन 30 इस ओर आया और एफ कॉस 30 इस ओर आया। अब इससे एक चीज़ क्लियर हो गई कि अगर आपको फोर्स को वेक्टर फॉर्म में डिनोट करना था, अभी आपको एफ की वैल्यू तो निकालनी है नहीं पता, लेकिन एफ आप एफ के फॉर्म में लिख सकते हो, एफ इक्वल्स टू कितना, एफ इक्वल्स टू माइनस ऑफ एफ कॉस ऑफ 30 आई कैप प्लस, ठीक है ना, माइनस ऑफ नीचे की डायरेक्शन क्या आ गई माइनस के कैप, सो दैट बिकम्स व्हाट माइनस ऑफ एफ साइन ऑफ 30 इंटू व्हाट के कैप। बाद में जब मैं अभी एफ की वैल्यू निकालूंगा तो आप निकालोगे। अब आप देखो एफ का कॉम्पोनेंट इस ओर कितना हुआ एफ कॉस 30, तो उस ओर इम्पल्स कितना मिलेगा एफ कॉस 30 इंटू डेल्टा टी विल बी द इम्पल्स एंड दिस इम्पल्स विल बी कॉल्ड व्हाट चेंज ऑफ मोमेंटम, तो उस डायरेक्शन के लिए चेंज ऑफ मोमेंटम कितना हुआ, याली डायरेक्शन पॉजिटिव और याली डायरेक्शन निगेटिव, तो फाइनल वी माइनस माइनस ऑफ वी दैट इज व्हाट 2v, सो मास m इंटू 2v इट इज दिस, दैट मीन्स एफ इक्वल्स टू कॉस 30 इज व्हाट रूट 3/2, तो 2 यहाँ आएगा दैट इज व्हाट 4mv, दिस रूट ऑफ 3/2, तो 2 यहाँ आएगा 4mv डिवाइडेड बाई व्हाट रूट 3 इंटू व्हाट डेल्टा टी, सो दिस इज अ फोर्स एफ, आपको फोर्स एफ की वैल्यू पता लगी। सो दैट मीन्स कि अगर देखो क्वेश्चन में कोई बड़ी टफ चीज़ नहीं थी, क्वेश्चन में अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट कुछ भी टफ नहीं था। जनरली ऐसे केस में टफ क्या हो जाता है कि फिगर को ठीक से परसीव करना एंड फिगर को ठीक से परसीव करना और क्या पूछा गया है उसका ठीक से सेंस लगाना। रियली आई एम टेलिंग यू, पहले भी मैंने अपने स्टूडेंट में बताया कि जेई एडवांस का दिस वन ऑफ द कोर बेसिक नेचर कि वहाँ पे तुम्हें बहुत ही कंपोज्ड होकर के वर्क करना है। बेसिक कॉन्सेप्ट रादर मैं कहूँगा कि जेई एडवांस के पेपर में ज़्यादा सिस्टमेटिक कॉन्सेप्ट होते हैं कंपेयर टू व्हाट जेई मेन। जेई मेन में कई बार व्हाट आई हैव सीन रिजॉल्विंग पावर का क्वेश्चन आ गया, कोई आर्बिट्रेरी क्वेश्चन आ गया, जेई एडवांस में ऐसा नहीं होता है। ऑल द क्वेश्चंस आर परफेक्टली कॉन्सेप्चुअल, जिस कॉन्सेप्चुअलिटी के साथ यू रियली प्रिपेयर फॉर द जेई एडवांस, बिल्कुल उसी उन्हीं बेसिक कॉन्सेप्ट पे बेस्ड पेपर होता है। सुनाओ से ये फोर्स एफ आ गया। अब अगर आपको फोर्स एफ को वेक्टर फॉर्म में भी निकाल रहा हो तो आप वेक्टर फॉर्म में फोर्स एफ लिख सकते हैं कि क्या होगा। अब देखो दूसरा कॉन्सेप्ट क्या था, दूसरा कॉन्सेप्ट ये था कि जिस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था कि टॉर्क ऑफ द नॉर्मल डायरेक्शन अबाउट द सेंटर ऑफ मास से पूछा गया था और दे क्या रखा था डिस्टेंस ऑफ लाइन ऑफ एक्शन ऑफ द फोर्स फ्रॉम द सेंटर ऑफ मास इज एच। अगर सेंटर ऑफ मास यहाँ पे है तो जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ये, दिस डिस्टेंस इज नॉट गिविन टू बी एच। सो बहुत से बच्चे जब इस चीज़ को देखते तो आंसर क्या करते, जीरो, खासतौर से क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में होता और एक ऑप्शन क्या होता, जीरो। टॉर्क ऑफ द नॉर्मल एक्शन अबाउट द सेंटर ऑफ मास ऑन द वेज, तो स्टूडेंट सोचते क्या नॉर्मल एक्शन सेंटर से पास करेगा, अगर नॉर्मल एक्शन सेंटर से पास करेगा तो सेंटर ऑफ मास के अबाउट उसका टॉर्क क्या हो गया, जीरो। बट यहाँ पे कॉन्सेप्ट यही था, इस फोर्स का टॉर्क सेंटर ऑफ मास के अबाउट किस सेंस का है, एंटी क्लॉकवाइज, और सेंटर ऑफ मास के अबाउट जो एम जी का टॉर्क है वो तो जीरो हो गया। इसका मतलब कि नॉर्मल एक्शन सेंटर ऑफ मास से पास नहीं करेगा, नॉर्मल एक्शन कुछ इस साइड से पास करेगा, नॉर्मल एक्शन कुछ इस साइड से पास करेगा एन, और एन का टॉर्क सेंटर ऑफ मास के अबाउट कैसा होगा, इट विल बी ए
क्लॉकवाइज टॉर्क। एन का जो टॉर्क होगा सेंटर ऑफ मास के अबाउट कैसा टॉर्क होगा, इट विल बी क्लॉकवाइज टॉर्क। तो जो एफ का टॉर्क जितना एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क होगा, एन का टॉर्क उतना ही क्या होगा, एन का जो टॉर्क होगा उतना ही क्या होगा, इट विल बी क्लॉकवाइज टॉर्क। सो आप टॉर्क का मैग्नीट्यूड एन का सेंटर ऑफ मास के अबाउट क्या होगा, वो टॉर्क का मैग्नीट्यूड निकालने के लिए सीधे आप करोगे क्या, एफ इंटू एच, जो टॉर्क होगा दैट विल बी व्हाट, एफ इतना है, सो दैट टॉर्क विल बी इक्वल टू 4 mv अपॉन व्हाट, रूट 3 डेल्टा टी इंटू व्हाट एच, दिस द आंसर। जो टॉर्क का मैग्नीट्यूड है, टॉर्क ऑफ द नॉर्मल एक्शन का जो मैग्नीट्यूड है, इज दिस, इट विल बी दिस, ठीक ना। सो एक कॉन्सेप्ट ये यूज हुआ कि ऐसे केस में अगर ये बॉडी कोलाइड करने के बाद टॉपल नहीं करी, उन्होंने दिया कि जिस ये इलास्टिक कोलिजन है, ये आया और ये वापस गया, इट्स नॉट टॉपलिंग, तो टॉपलिंग नहीं हो रही, तो दैट मीन्स क्लॉकवाइज टॉर्क एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क के इक्वल होगा। तो यहाँ पे पता क्या लगा कि नॉर्मल डायरेक्शन सेंटर ऑफ मास से ना पास होकर के कहीं और से पास हो रहा था, और उसका क्लॉकवाइज टॉर्क उतना ही होना चाहिए जितना एफ का टॉर्क क्या था, एंटी क्लॉकवाइज टॉर्क था। इज दैट क्लियर? नाउ सी द जो नेक्स्ट एग्जांपल है, वो जो मुझे रोटेशन डायनेमिक्स और सेंटर मास के ये क्वेश्चंस आपको बताने थे, सो दीज आर द क्वेश्चंस। अब आप इसके बाद बस केवल 5 मिनट में आई डिस्कस फ्यू कॉन्सेप्ट्स अबाउट द मॉडर्न फिजिक्स विच आई टोल्ड यू कि देर आर सम वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अबाउट द मॉडर्न फिजिक्स ऑल्सो। सो वन ऑफ द कॉन्सेप्ट इज इन द एटॉमिक स्ट्रक्चर। एटॉमिक स्ट्रक्चर में जो कॉन्सेप्ट है, पहला कॉन्सेप्ट ये है एटॉमिक स्ट्रक्चर में, बोर थ्योरी में जो बोर मॉडल है, अबाउट द बोर मॉडल, दीज आर थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स, पूरी यहाँ पे लिखने की जरूरत पड़ेगी, मैं बताऊँगा। पहला है बोर थ्योरी में कि यू नो MBR इक्वल्स टू NH/2π, एंड वन थिंग इज व्हाट, द अट्रैक्टिव फोर्स बिटवीन द इलेक्ट्रॉन एंड द न्यूक्लियस दैट प्रोड्यूस द नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स। बट मैं कॉन्सेप्ट को इस फॉर्म में प्रेजेंट कर रहा हूँ कि जब भी आपको बोर हाइड्रोजन एटम में या हाइड्रोजन लाइक एटम में, हाइड्रोजन लाइक एटम से मतलब जिसके जिसमें कि केवल एक इलेक्ट्रॉन है, सिंगल इलेक्ट्रॉन, जब भी आप कोई फोटोन बीम बम्बार्ड करेंगे तो उसमें ध्यान क्या रखना है, एक फोटोन इलेक्ट्रॉन के साथ या तो कम्प्लीटली एब्जॉर्ब होगा या बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं होगा, मतलब एक इलेक्ट्रॉन एक फोटोन की एनर्जी पार्शली नहीं ले सकता है। पहला फैक्ट, एब्जॉर्ब हुआ तो कम्प्लीटली एक इलेक्ट्रॉन एक फोटोन की एनर्जी लेगा, साथ में कई फोटॉन्स की एनर्जी एक इलेक्ट्रॉन नहीं ले सकता है, और साथ में इलेक्ट्रॉन तो एक ही है इसलिए उसका रिवर्स बोलने की ज़रूरत नहीं है, इज दैट उसका रिवर्स बोलने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। नाउ वन मोर थिंग, वन इलेक्ट्रॉन विल एब्जॉर्ब द फोटॉन कम्प्लीटली, आइदर इन वॉट केस, वेन द इनिशियल एनर्जी ऑफ द फोटॉन इज मोर देन द एनर्जी ऑफ आयनाइजेशन, उसकी एनर्जी आयनाइजेशन एनर्जी से ज़्यादा है, फिर आयनाइजेशन एनर्जी से कितनी ज़्यादा है, देर इज़ नो कॉन्सेप्ट, देर इज़ नो क्वांटाइजेशन अबाउट इट, कुछ भी ज़्यादा है। जैसे फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन एटम में ग्राउंड स्टेट में जो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी, दैट इज वॉट -13.6 eV, दैट मीन्स की आयनाइजेशन एनर्जी इज वॉट +13.6 eV। सो फोटोन की एनर्जी चाहे 13.7 eV हो, चाहे 13.8 eV हो, इट विल बी एब्जॉर्ब, एंड वॉट विल हैपन, उस फोटोन की 13.6 eV एनर्जी खर्च हो जाएगी उसे आयनाइज करने में, इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने में, एंड रिमेनिंग एनर्जी क्या होगी, इलेक्ट्रॉन के पास काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में होगी, इसमें क्वांटाइजेशन एप्लीकेबल नहीं हुआ। अब क्वांटाइजेशन कहाँ पर आएगा, इन केस फोटोन की एनर्जी आयनाइजेशन एनर्जी से कम है, तो एक इलेक्ट्रॉन फोटोन को एब्जॉर्ब तभी करेगा जबकि उसकी एनर्जी लेने के बाद वो इलेक्ट्रॉन एग्जैक्टली किसी ऑर्बिट में पहुंच पाएगा। दैट मीन्स कि आपका मैथमेटिकल इक्वेशन क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी किसी भी nth ऑर्बिट में, जो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी है किसी भी nth ऑर्बिट में, माइनस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ग्राउंड स्टेट में, जो डिफरेंस आएगा यू कीप दैट इक्वल व्हाट h nu, फोटोन की एनर्जी इक्वल, एंड व्हेन यू सॉल्व इट इफ यू गेट दैट n इज इंटीजर, n की वैल्यू क्या आई, इंटीजर आई, सो दैट मीन्स कि ये एब्जॉर्प्शन पॉसिबल है, और साथ में ये एक्साइटेशन भी क्या है, पॉसिबल है, देन यू कैन फाइंड दैट। अब जब इलेक्ट्रॉन का एक्साइटेशन होगा तो जो हाईएस्ट लेवल पॉसिबल था वहाँ पे पहुँच गया एक साथ, बट डी एक्साइटेशन में इलेक्ट्रॉन एक एक स्टेप के थ्रू एक साथ या अदरवाइज किस जो भी पॉसिबल वेज हैं उन सारे स्टेप्स के थ्रू वापस आ सकता है। ये हुआ
फोटोन का कोलिजन किससे, हाइड्रोजन एटम से, ठीक है ना। अब आप देखेंगे, अब दूसरा कोलिजन कॉन्सेप्ट क्या है, अगर आप हाइड्रोजन एटम या हाइड्रोजन लाइक एटम का एक्साइटेशन करा रहे हो, किससे करा रहे हो एक्साइटेशन, एक्साइटेशन किससे हो रहा है, इट्स फ्रॉम द न्यूट्रॉन, आप न्यूट्रॉन बम्बार्ड करके एनर्जी दे रहे हो, या फिर हाइड्रोजन लाइक एटम है, नॉट हाइड्रोजन एटम, उसका एक्साइटेशन। तो दो चीज़ें हैं, एक तो क्लासिकल मैकेनिक्स के रिजल्ट्स के एप्लीकेबल होंगे, जब कोलिजन इनइलास्टिक है तभी एक्साइटेशन हो पाएगा। इस रिजल्ट को थोड़ा सा रिवर्स फॉर्म में अगर आप लो तो हुआ क्या, एक्साइटेशन का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन अपर ऊपर की ऑर्बिट में जाएगा, और जब इलेक्ट्रॉन वापस नीचे आएगा डी एक्साइटेशन में, क्या वो रेडिएशंस बाहर आएंगे, उस रेडिएशन को ही आप चाहे हीट मान लो। सो दैट मीन्स हॉट कि अगर कोलिजन हुआ, एक्साइटेशन हुआ और डी एक्साइटेशन हुआ, तो हीट रेडिएशंस बाहर आए। अब आप बोलते हो इलास्टिक कोलिजन में क्या होता है, एनर्जी का कुछ फॉर्म रेडिएशंस या हीट एनर्जी में कन्वर्ट होता, अगर कोलिजन इलास्टिक होता, इन इलास्टिक में हीट में कन्वर्ट होता है, अगर कोलिजन इलास्टिक होता तो सारी की सारी एनर्जी तो मैकेनिकल के फॉर्म में रहती। सो दैट मीन्स कि जब कोलिजन क्या होगा, परफेक्टली इलास्टिक होगा, सॉरी इनइलास्टिक होगा, तब क्या होगा कि डी एक्साइटेशन विल बी पॉसिबल। अब क्लासिकल मैकेनिक्स और क्वांटम मैकेनिक्स, इसके रिजल्ट्स कैसे एप्लीकेबल होंगे ठीक से समझना। जैसे आपने लिया न्यूट्रॉन का मास ऑलमोस्ट हाइड्रोजन एटम के मास के इक्वल है, तो जब परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन है तो रिजल्ट क्या होता है, एम वी नॉट इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ एम इन टू वी, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, दोनों का मास मैंने इक्वल ले लिया, न्यूट्रॉन का मास और हाइड्रोजन एटम का मास, बाद में दोनों कंबाइन कर गए, सो एम वी नॉट इक्वल वॉट ट्वाइस ऑफ एम इन टू वी, और वी की वैल्यू क्या आ गई, वी नॉट बाई टू। तो काइनेटिक एनर्जी बिफोर द कोलिजन कितना था, काइनेटिक एनर्जी बिफोर द कोलिजन वॉज हाफ एम वी नॉट स्क्वेयर, और काइनेटिक एनर्जी आफ्टर द कोलिजन इज वॉट हाफ इंटू टू एम इंटू वी नॉट बाई टू होल स्क्वेयर। सो पता क्या लगा इसमें, जब आपने लॉस ऑफ एनर्जी देखा तो लॉस ऑफ एनर्जी आ गया हाफ ऑफ द इनिशियल काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल न्यूट्रॉन दैट वॉज बम्बार्डेड। आपने जो न्यूट्रॉन बम्बार्ड किया था उसकी आधी एनर्जी का क्या हुआ, उसकी आधी एनर्जी का लॉस हो गया। अगर उसकी आधी एनर्जी का लॉस हो गया तो वो एनर्जी किस काम में आई होगी, एक्साइटेशन में काम आई होगी। सो अब आपका जो लॉस हुआ उस लॉस को आप किसके इक्वल करोगे, जैसे उन्होंने बोला कितनी मिनिमम वेलोसिटी से न्यूट्रॉन को बम्बार्ड करना चाहिए सो दैट कि एक्साइटेशन पॉसिबल हो, तो जो लॉस वाला अमाउंट है वही एक्साइटेशन के काम में आएगा। तो आपने क्या किया, हाफ एम वी नॉट स्क्वेयर आपने एनर्जी दी थी उसका भी हाफ कर दिया, हाफ ऑफ हाफ एम वी नॉट स्क्वेयर इक्वल्स वॉट 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये मिनिमम हो गया। और अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में हैं, आपने फर्स्ट और सेकेंड ऑर्बिट के बीच के एनर्जी का डिफरेंस रखा 10.2, नहीं तो आप फर्स्ट और थर्ड के बीच का भी रख सकते थे, फर्स्ट और फोर्थ के बीच का भी रख सकते थे, जिससे या तो वो लोग बोलते कि न्यूट्रॉन को कितनी काइनेटिक एनर्जी देनी होगी, या उसका मास नोन है तो उसे कितनी वेलोसिटी देनी होगी। अब यहाँ पे क्वेश्चन में और वेरिएशन कैसे आ सकता है, वेरिएशन होगा बम्बार्ड जिसे करेंगे वो प्रॉबली न्यूट्रॉन ही होगा। यहाँ पे मानो कि हाइड्रोजन का जगह क्या आ गया, एच ई प्लस आ गया, एच ई प्लस का मास क्या हुआ न्यूट्रॉन के कंपेरिजन में 4 times, सो लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम जो आपने किससे अप्लाई किया, क्लासिकल मैकेनिक्स का, एम वी नॉट इज इक्वल टू वॉट 5 m इंटू वी, वी की वैल्यू आ गई वी नॉट के टर्म्स में, आपने उसे हाफ एम वी नॉट स्क्वायर इनिशियल काइनेटिक एनर्जी निकाली, बाद वाली काइनेटिक एनर्जी हाफ इंटू 5 m, 4 m इसका प्लस m, 5 m इंटू वॉट वी स्क्वायर, लॉस ऑफ एनर्जी निकाल ली। अब जो लॉस ऑफ एनर्जी है वो एच ई प्लस था, एच ई प्लस में फर्स्ट ऑर्बिट और सेकेंड ऑर्बिट के बीच की एनर्जी का डिफरेंस क्या होगा, उस आपने लॉस ऑफ एनर्जी को उस डिफरेंस के इक्वल कर दिया, तो पता लग जाएगा कि अब वो लॉस एक्साइटेशन अगर मान की मिनिमम काइनेटिक एनर्जी पूछी गई है तो फर्स्ट और सेकेंड के ऑर्बिट के बीच की एनर्जी का डिफरेंस रखोगे एच ई प्लस का, और अदरवाइज मल्टीपल चॉइस ऑप्शन में क्वेश्चन है तो आप फर्स्ट और थर्ड के बीच का डिफरेंस, फर्स्ट और फोर्थ के बीच का डिफरेंस रख सकते थे, इससे इनिशियल काइनेटिक एनर्जी ऑफ द न्यूट्रॉन क्या होनी चाहिए थी वो काइनेटिक एनर्जी आ जाती। इज दैट क्लियर। सो आज के इस स्प्रिंट को मैं यहीं में खत्म कर रहा हूँ, जो मेरा नेक्स्ट स्प्रिंट होगा उस नेक्स्ट स्प्रिंट में क्या करूँगा, मैं कुछ एक पास्ट ईयर्स के जेई के जो एडवांस के क्वेश्चंस हैं उनके थ्रू जो वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं फ्रॉम द मल्टीपल चैप्टर्स, मतलब दे कुड बी फ्रॉम द वेरियस मल्टीपल चैप्टर्स, उन कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लाऊंगा, सो दैट कि उसके थ्रू व्हाट आई फील कि दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट फॉर द जेई एडवांस, वो कॉन्सेप्ट मैं बता पाऊंगा उन क्वेश्चंस के थ्रू, और
मॉडर्न फिजिक्स का जो पार्ट है ये धीरे धीरे करके सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट में अपने हर एक स्प्रिंट में 5 to 10 minutes क्लास के लास्ट में डिस्कस कर दिया करूँगा। ऑल राइट, हैव ए गुड टाइम एंड प्रिपेयर वेरी वेल।